तो हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक रिबॉन क्लासिक आया हुआ था और जिसका क्या हुआ था ना भाई, इस गाड़ी के अंदर में सर्विस का लेके आया हुआ था। तो आप देख सकते हैं इसका मोबिल हम चला दिए हैं। तो आप देख सकते हैं इसका काम फटाफट इसका रेडी हो रहा है। इसका ऑयल फिल्टर, और भाई जब भी इसका अंदर में मोबिल लगता है ना भाई, तो 1 लीटर 70 ml लगता है भाई, हमेशा ध्यान में रखना। और इसका जब भी बोल्ट खोलेगा तो नीचे की ओर से 2 बड़ा बड़ा का ढक्कन खुलेगा भाई। तो देख सकते हो, जब भी डालना मोबिल 1 लीटर 70 ml। ओके भाई।